इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे पैनासोनिक के टीवी के अंदर अगर हमें किसी वजह से साउंड में प्रॉब्लम आती है तो साउंड में प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक कर सकते हैं। तो ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो आप रिमोट के अंदर ये म्यूट वाला बटन ना दबाएं तो बेहतर होगा। ठीक है, ये चीज़ आपको चेक कर लेनी है। वॉल्यूम को यहाँ पर इंक्रीज़ करके रखिए अपने हिसाब से, और फिर यहाँ पर आपको क्या करना है कि यहाँ पर मेन्यू के बटन पर क्लिक करिए। यहाँ पर जैसे आप मेन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर साउंड मोड दिख जाएगा। यहाँ पर साउंड की सारी सेटिंग्स हैं। ठीक है, बैलेंस्ड है ये, इसे ऐसे ही रहने देना है जैसे हमारा ये है। ऑटो वॉल्यूम, सराउंडिंग साउंड भी ऑफ करके रखिएगा, और यहाँ पर ऑडियो आउटपुट और डिजिटल ऑडियो आउटपुट ऑटो पर रखिएगा, HDMI। और अगर कोई ज़्यादा दिक्कत आती है तो आप यहाँ पर रिस्टार्ट भी कर सकते हैं। और जब से मेन जो पॉइंट है हमारा वो है यहाँ पर यहाँ पर इसे स्टैंडर्ड वगैरह पर रखिएगा, जो इसका मेनली बेसिस यूज़ रहता है। ठीक है, और कभी भी अगर आवाज़ बिल्कुल भी ना है तो आप यहाँ पर मेन्यू पर दोबारा क्लिक करके इसे अपडेट भी कर सकते हैं। ठीक है, अपडेट कर लीजिएगा इसको। ठीक है, तो ये छोटा सा प्रोसेस रहता है बस इसका। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।